हमारे चैनल लोधी बर्ड्स को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं कि आपको हमारी वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोधी बर्ड्स की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। व्यूअर्स, आपने पिछली मेरी एक वीडियो देखी थी लव बर्ड प्रोग्रेस के हवाले से। उसको बहुत सारे साथियों ने लाइक किया, बहुत अच्छे कमेंट्स भी आए और तकरीबन हर एक ने ही उसको अप्रिशिएट किया। अब अगली वीडियो जो बनानी थी वो थी उसकी सॉफ्ट फूड के हवाले से। तो व्यूअर्स, अब आज का जो टॉपिक है हमारा लव बर्ड की सॉफ्ट फूड, उसकी तरफ चलते हैं और मैं आपको कुछ आइटम दिखाना चाह रहा हूँ। उनके मिकदार के हवाले से भी आप प्लीज़ उनको नोट कर लीजिएगा। और ये फीड जब आप इस्तेमाल कराएंगे अपने तमाम लव बर्ड्स कैटेगरीज़ को, इंशाल्लाह ताला फर्टाइल भी होंगे उनके अंडे और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो चलते हैं सॉफ्ट फूड की तरफ। व्यूअर्स, ये आपके सामने गंदम मौजूद है। ये आपने लेनी है 5 किलो। ये आपके सामने कटर मकई है, ये भी आप 5 किलो ले लें। ये आपके सामने काले चने हैं। इसमें 2 साइज़ के चने आते हैं, इससे ज़रा बड़े साइज़ के भी होते हैं और ये छोटे साइज़ के हैं। हमें बड़े नहीं लेने, ये छोटे साइज़ के इस्तेमाल करेंगे। ये आप ले लें 1 किलो। व्यूअर्स, ये आपके सामने लाल चावल हैं, ये आपने लेने हैं 1 किलो। व्यूअर्स, एक बात दोबारा नोट कर लें, गंदम है 5 किलो, कटर मकई है 5 किलो, काले चने 1 किलो और ये लाल चावल हैं 1 किलो। व्यूअर्स, ये जो चीज़ें मैंने आपको दिखाई हैं और इनकी मिकदार भी मैंने बता दी है। अब आपने करना ये है कि इन तमाम को मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद अपने पास महफूज कर लें। ये मैंने जितनी क्वांटिटी दी है, अगर आपने इससे कम बनानी है तो उसी ही रेशो से हर चीज़ को कम कर लीजिएगा, और अगर इससे ज़्यादा फीड बनानी है तो उसी रेशो से आप इसकी फीड बढ़ा सकते हैं। तो कोशिश आपने करनी है कि फीड इतनी बनाएं कि 1 हफ्ते में ये ख़त्म हो जाए और इसके बाद फ्रेश फीड बना लें। व्यूअर्स, ये तमाम मटेरियल आप मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद आपने अपने पास इनको महफूज कर लेना है। ये चूँकि ड्राई है तो ये ख़राब नहीं होता, ये आपके पास महफूज रहेगा। जितनी आपको रिक्वायर्ड हो उसमें से इतना निकाल लें और इसके बाद आपने इसको 24 आवर्स के लिए भिगो देना है। बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से सवालात आते हैं कि क्या इसको बॉईल किया जाए। बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। बॉईल करने से इनके सारे विटामिन, मिनरल्स और ऑयलिंग वगैरह ज़ाया हो जाती है, लिहाजा आपने बॉईल नहीं करना है। इसको आप 24 आवर के लिए भिगो दें, इसकी हर चीज़ बेहतर हो जाती है और बड़े बड़े शौक़ से खाता है। अभी ये मुकम्मल नहीं हुई है, इसके साथ चंद एक चीज़ें और हैं जो कि मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, उसको भी देख लें। ये जो फीड हमने 24 आवर के लिए भिगोई थी वो सुबह के वक्त नरम हो चुकी है। उसमें आपने करना ये है, इसको देखें, ये खुर्तम है और ये है सनफ्लावर। इनको भिगोने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने पास एक काम कीजिएगा कि 1 किलो ये लेकर रख लें सनफ्लावर, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है ये, और तकरीबन ½ kg जो है ये खुर्तम भी अपने पास लेकर रख लें। ये तो आपने उस वक्त इस्तेमाल करना है जब वो सॉफ्ट फूड नरम हो चुकी होती है। 24 आवर भीगने के बाद उस वक्त आपने ये थोड़ी सी ये शामिल कर देनी है उसमें, और इसके बाद
ये आपने सनफ्लावर भी उसमें शामिल कर देना है। विवत ये जो चीज़ें आपने देखी हैं, कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं कि जो को मिक्स करके आपने रख लेनी है, और खुर्तम और सनफ्लावर जो मैंने आपको दिखाया इसको आपने अपने पास अलग से महफूज करके रख लें। तो ये तमाम चीज़ें आपने देख ली हैं। अब इसको प्रॉपर किस तरह से बनाना है और मज़ीद इसमें मेडिसिन कौन सी शामिल करनी है वो मैं आपको बनाकर दिखाता हूँ बाकायदा, और उसका इस्तेमाल भी इंशाल्लाह दिखाऊंगा। तो उसके लिए चलते हैं फार्म हाउस। ट्वेंटी 24 आवर भिगोने के बाद इसमें थोड़ी मिकदार में आप सनफ्लावर मिला देंगे। ये आपके सामने सनफ्लावर मिला दिए हैं, और ये जो आप देख रहे हैं ये खुर्तम है, इसको भी आपने थोड़ी मिकदार में इस सॉफ्ट फूड में जो 24 आवर से भीगी हुई थी उसमें आपने शामिल कर देना है। ये तमाम चीज़ें शामिल करने के बाद मिक्स भी कर लें, और नीम गर्म पानी से इसको अच्छी तरह से वॉश कर लें। फीड वॉश करने के बाद इसमें मज़ीद 2 चीज़ें शामिल करनी हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपके सामने कैल्सी प्रो मौजूद है। ये ब्रीड के हवाले से माशाल्लाह अच्छा फार्मूला है, पाउडर फॉर्म में है। और दूसरा ये वाडेलिन सिरप है, ये भी आपके सामने क्वांटिटी मौजूद है। इस मिकदार की फीड में तकरीबन 4 ml सिरप मैंने यूज़ किया है। ये थोड़ा कम भी कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन बहुत ज़्यादा ना हो। वाडेलिन सिरप के बाद आपने ये कैल्सी प्रो पाउडर जो आपको दिखाया था, ये तकरीबन 5 ग्राम आपने इसमें शामिल करना है। और ये तमाम चीज़ों को अब आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। कोशिश करें कि ये सिरप और ये पाउडर हर दाने को लग जाए, और ये इतना मुश्किल नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से ही आपकी फीड गीली है, लिहाजा इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे तो तकरीबन हर दाने को ये लग जाएगी। व्यूअर्स, ये आपके सामने ग़िज़ाइयत से भरपूर फीड तैयार हो चुकी है और बहुत ही पावरफुल और बेहतरीन फार्मूला है। अब सवाल ये पैदा होता है, और अक्सर आप लोगों के सवाल आते भी हैं, कि ये मिकदार कितनी होनी चाहिए बच्चों के लिए और बड़ों के लिए। तो ये मैं आपको बता दूं, एक आसान सा फार्मूला है। ये जो खाने का चम्मच है, एक होता है टीस्पून और एक खाने वाला चम्मच, वो आप एक फार्मूला बना लें कि एक बच्चे के लिए एक खाने वाला चम्मच आपने डालना है, और वो उनके 24 आवर के लिए काफ़ी है। जिन लबट के बच्चे नहीं हैं उनको आप चंद दाने डेली बेसिस की बुनियाद पर वो दे सकते हैं। व्यूअर्स, यकीनन वीडियो आपको पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो इसको लाइक भी कीजिएगा, और हमारे लोधी बर्ड्स चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, और इसी के साथ इजाज़त दें। अपना और अपने बर्ड्स का ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।